क्या चूमा लिया इस लड़का ने। तभी ये लड़का बोलता है, अब मैं भी लूँगा अपना पत्नी को इसी ही तरह लूँगा चूमा। तभी ये लड़का अपने पत्नी के पास जाता है और जोर से गर्दन पकड़ लेता है। और क्या देखने से पहले अगर आप अपने पत्नी से बेहद प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में लव यू वाइफ जरूर लिखे। यह लड़का अपने वाइफ को उसी तरह गर्दन पकड़कर चुम्मा लेने लगता है। तभी इसका पत्नी लड़का को जोर से एक थप्पड़ मार देता है और लड़का चुपचाप बैठ जाता है। भाई रुको रुको, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले।